नमस्कार। अगर आपकी इम्यूनिटी लो रहती है या आपके घर में कोई बच्चा है उसकी इम्यूनिटी लो रहती है या आपके घर में कोई परिवार में कोई भी ऐसे सदस्य हैं जिसकी इम्यूनिटी लो रहती है और बार बार सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है या किसी और फीवर के इन्फेक्शन के कारण, किसी और बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के कारण कोई बॉडी में और इन्फ्लामेशन हो गया है, ज्वाइंट में पेन रहता है, बॉडी में पेन रहता है और बुखार जल्दी खत्म नहीं होता है, अगर इन सभी समस्याओं से अगर आप परेशान हैं, आपके घर में कोई व्यक्ति परेशान है, आपकी जान पहचान में कोई व्यक्ति परेशान है, ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का दबा दीजिए और हमारे साथ बने रहिए।